दोस्तों ऐसा तो मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि मैं 12 जगह ट्रक का स्टीयरिंग टूटेगा। फिर दोस्तों देखिए फाइनली मैंने न्यू स्टीयरिंग लेने के बाद देखिए न्यू स्टीयरिंग बहुत अच्छे से फिट कर था। फिर देखिए फिट करने के लिए सबसे देखिए पुराना स्टीयरिंग निकाल लेंगे और दोनों टायर को निकाल लेंगे। देखिए दोनों टायर को न्यू स्टीयरिंग में जोड़ने के बाद देखिए परफेक्टली वायर को सोल्डरिंग कर लेंगे। सोल्डरिंग करने के बाद देखिए हमारे चैचिस में फिट कर लेंगे। फिट करने के बाद देखिए इसको फुल टेस्ट कर लेता हूँ, ऑन ऑफ करके देख लेता परफेक्टली चला था हमारा स्टीयरिंग। फिर देखिए फाइनली मैंने कैबिन में एलईडी लाइट लगाई थी, उसको देखिए एलईडी लाइट को जलाने के लिए देखिए ऑन ऑफ स्विच लगा लेंगे और बैटरी से लगा लेंगे और बैटरी को जोड़ लेंगे। फिर देखिए जोड़ने के बाद देखिए फाइनली बटन को बहुत अच्छे से लगा लेंगे और चेक कर लेंगे। दोस्तों देखिए बहुत अच्छा लोग आ गया था। थैंक यू सो मच दोस्तों वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज वो फॉलो कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना।